नमस्कार दोस्तों, फैक्ट्री में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विशाल बजाज। समाज के लोगों से हम चर्चा कर रहे हैं, उनके विचार जान रहे हैं, बाबा राम रहीम जी के बारे में, डेरा के बारे में डायरेक्ट लोगों से चर्चा करते हैं। नमस्कार सर। नमस्कार सर, आपका नाम? सुरेंद्र कुमार। क्या प्रोफेशन आपका? मैं एक जिम ट्रेनर हूँ। क्या विचार हैं सर आपके बाबा राम रहीम जी के बारे में? किस तरह की छवि थी उनकी? बाबा राम रहीम सिंह दुनिया में एक ऐसा शख्स है जो इस दुनिया का सुधार कर सकता है, पर जो आज की हमारी जो गंदे धंधों में पड़े हुए हैं, माफिया है, गुंडे लोग हैं, जो अच्छे इंसानों को पसंद नहीं करते, यानी कि जो अच्छाई फैलाते हैं, दुनिया में इंसानियत में सुधार की कोशिश करते हैं, जो ऐसे लोग होते हैं माफिया टाइप के, गुंडे टाइप लोग, जिनको सिर्फ बेईमानी के बारे में ही पता है, वो लोग ऐसे इंसानों पे ब्लेम लगा के उनको बदनाम करते हैं ताकि दुनिया में अच्छाई ना फैले, लोग धर्म के रास्ते पर ना चलें। तो कहने का मतलब है कि बाबा राम रहीम ही है। मेरी लाइफ में तो यही है भी, जो बाबा राम रहीम है वही सुधार कर सकते हैं इस दुनिया का, जहाँ तक मेरी सोच है। क्या बदलाव आए हैं आपके सर बाबा जी से जुड़ने के मेरी बाद? ज़िंदगी में बहुत बदलाव आए हैं। तो अब मैं ये सोचता हूँ, कई बार हमारे पैर के नीचे कीड़ी भी आ जाती है ना, तो उस कीड़ी को भी मारने को, यानी कि पैर भी रख दे तो भी दुख होता है भी, यार अचानक पैर रख गया, एक जीव की हत्या हो गई। तो ये विचार आते हैं। तो कोई भी कभी कई बार हमें आम नॉर्मल तौर पे झूठ बोलना पड़ता है, तो वो भी बोलने में हमें फील होता है यार नहीं, हमने झूठ बोला है। बेईमानी नहीं किसी से कर सकते, एक पैसा भी किसी से नहीं, यानी कि हमारी विचारधारा ऐसी बन गई है कि हम जो सोच के भी अगर कोई गलत कदम उठाना चाहे तो उठा नहीं सकते। सर, बात की जाए बाबा जी की, सत्संगों में किस तरह की वो शिक्षा देते थे अपने? सत्संग में यही शिक्षा देते हैं वो, बेईमानी ना करो किसी के साथ, हेरा फेरी ना करो, नशे से दूर रहो, दहेज प्रथा के बारे में, गरीबी, तो जो बिल्कुल ही नशे में डूबे हुए थे, कर्म कांडों में पड़े हुए थे, बाबा जी ने इतना सुधार किया है, यानी कि मेरे को लगता है आज तक दुनिया में किसी इंसान ने इतना सुधार, किसी महापुरुष ने इतना सुधार नहीं किया होगा जितना उन्होंने किया है। उसी कारण जो हमारी सरकार लगा लो या माफिया लगा लो, गुंडे लोग लगा लो, वो ये सब नहीं जा, क्योंकि उनके धंधे बंद हो रहे थे इस वजह से, तो उन्होंने ये ब्लेम लगा के बाबा जी पे ये उनको ऐसे जो इतना समाज भलाई के बाबा जी ने कार्य किए हैं, क्या लगता है इस वक्त उनकी समाज को ज़रूरत है? इस वक्त उनकी ज़रूरत है समाज को। आज क्या हो रहा है इंडिया में, हर जगह लड़ाई झगड़े, मारपीट, नशा, नौजवान लड़के मर रहे हैं इंजेक्शन लगा लगा के। पंजाब का तो बुरा हाल है और राज्यों का भी बुरा हाल है। बाहरले देशों तक में सुधार किया है बाबा जी ने, तो आज उनकी ज़रूरत है, नहीं तो दुनिया ख़त्म है। एक इंसान के रूप में आए हुए भगवान है वो, तो आज अगर वो सुधार करने आए हैं तो, क्योंकि आपको पता है जो बुरे लोग होते हैं वो इन चीज़ों को नहीं मानते, वो कहते हैं भी आपस में हम धर्मों के नाम पर, जात के नाम पर लड़ते रहें तो हमारा फ़ायदा होता रहे। तो ऐसे इंसानों को फिर वो बर्दाश्त नहीं करते, उन पर ब्लेम लगाते हैं झूठे। सर, बात की जाए डेरा सच्चा सौदा की, डेरा के अंदर किस किस तरह के कार्य किए जाते हैं डेरा सच्चा सौदा के अंदर? डेरा के अंदर सब समाज सुधारक कार्य होते हैं। तो इंसान को सही रास्ते पे चलने के लिए जो प्रवचन बताए जाते हैं, तो हम लोग उसी रास्ते पे चल रहे हैं, और हम अपनी तरफ से भी कोशिश करते हैं कि हम हर किसी गरीब की, हर किसी इंसान की मदद कर सकें, इंसान होने के नाते इंसानियत को समझें। तो हमारे ऐसे विचार बने हुए हैं उनकी कृपा से। बाबा राम रहीम जी का किस तरह का व्यवहार रहता था वहाँ जाने वाले लोगों के साथ? बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा। बाबा राम रहीम सिंह जी से सभी लोग प्यार करते हैं, तो उनका भी बहुत, सभी छोटे से लेके बड़े सबके साथ बहुत ज़्यादा प्यार से वो अपना जो सत्संग करते थे, प्यार से सभी के साथ बातचीत करते हैं। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि जो ब्लेम लगे हैं उन पे, वो झूठे हैं सब।